हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में। आज हम जानेंगे खांसी के एक सिरप ऑक्सीकोल डीएक्स के बारे में। ऑक्सीकोल डीएक्स सिरप में 3 दवाइयों का कॉम्बिनेशन है जो सूखी खांसी के ट्रीटमेंट में यूज़ की जाती हैं। ये सिरप ड्राई कफ से रिलीफ दिलाना तथा गले में खराश, छींके आना और नाक का बहना, इन सबको ठीक करने में मदद करता है। इस सिरप में डेक्स्ट्रोमेथार्फन 15 मिलीग्राम, फेनाइलेफ्रिन 5 मिलीग्राम तथा क्लोरफेनायरमाइन 2 मिलीग्राम की कंपोजिशन रहती है। इस सिरप की 5 से 7 ml की डोज दिन में सुबह व शाम लेने की सलाह दी जाती है। दवा से जुड़ी अच्छी और जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।